तो आज हमने करवाई न्यू गाड़ी की पूजा। होता कुछ ऐसा कि मैं आज क्लास में नहीं गया था और घर में भी कोई नहीं था, तो मैंने सोचा कि क्या करें। तो फिर मैंने अपना फ्रिज खोला तो बीच में अमूल दूध का पैकेट पड़ा था, तो फिर मैंने सोचा कि चलो इसकी कॉफ़ी बना दी जाए। फिर मुझे पता चलता कि कॉफ़ी घर में थी नहीं, तो फिर क्या, फिर मैं ये नदी पार करके चले जाता हूँ दुकान पे कॉफ़ी लेने। कॉफ़ी लेने के बाद मैं सीधा आ जाता हूँ घर और मैं ये काम अपने भाई को सौंप देता हूँ। फिर क्या, फिर मैं लगाता हूँ सलमान भाई की मूवी और खाने लगता हूँ अपनी फेवरेट चिप्स खाने के बाद काफ़ी भी रेडी हो गई होती है, तो काफ़ी पी के मैं सीधा जाता हूँ अपने मामू के लड़के के पास, क्योंकि उन्होंने न्यू गाड़ी ली थी और उसकी पूजा करवानी थी। तो हम पहुँचते हैं सीधा मंदिर, तो फिर हम करते हैं पूजा करने के बाद हम तो गाड़ी की भी पूजा करवाते हैं। तो इसके बाद हम आ जाते हैं घर, और अगर ऐसे ही मिनी व्लॉग देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।